सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। देख सकते हैं स्पाइसी स्पाइसी मकबर पक करी और फिश करी और ये पोटैटो और करेला उसका फ्राई है, एक्स्ट्रा ग्रेवी और सलाद। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बाहर बारिश हो रहा है, थोड़ा साउंड इफेक्ट होगा तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना। बहुत लोग कमेंट करते हैं भाई इतना कैसे खाते हो। देखिए, मैं रात को भूखा सोता हूँ और सवेरे सवेरे ये 10 बजे स्टार्ट कर देता हूँ। देख सकते हैं कितना मुलायम है, बहुत सॉफ्ट है। घर से निकलना बहुत मुश्किल हो रहा है बारिश की वजह से, और साउंड भी इफेक्ट होगा, थोड़ा एडजस्ट कर लेना।
वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना। बस आज के वीडियो में बस इतना ही। लग गया काटा।